इतने ब्यूटीफुल लेयर कसाटा आइसक्रीम, वो भी बिना कुकिंग के। बस मिक्स करो, फ्रीज करो और रेडी। इसके लिए 1.5 कप व्हिपिंग क्रीम को बीट करके रेडी कर लिया। अब इसमें ऐड किया 1 कप कंडेंस मिल्क और हाफ कप चोको चिप्स और अच्छे से मिक्स किया। अब इसे 5 पार्ट्स में डिवाइड किया और एक एक करके ऐड किया पिस्ताचियो पेस्ट, रोज सिरप, केसर मिल्क, कोकोआ पाउडर, काजू पेस्ट और वैनिला एसेंस। सबको पाइपिंग बैग्स में ट्रांसफर कर लिया। अब मोल्ड में लेयर कर लेते हैं, व्हाइट, येलो, पिंक, चॉकलेट, देन ग्रीन और लास्ट में वैनिला केक स्लाइस। फ्रीज फॉर 6 to 8 आवर्स या ओवरनाइट। देखिए ये अमेजिंग लेयर्स। मार्केट जैसा कसाटा घर पे रेडी। डेफिनेटली ट्राई करें और कमेंट में बताना कैसा लगा।